लड़की पीले और नीले रंग को मिलाकर नया रंग बना देती है। तभी सर जी उन्हें इंद्रधनुष दिखाते हैं। यह देखकर एक लड़की खुद ही इंद्रधनुष बना देती है, जिसे देखकर सबके होश उड़ जाते हैं। वह सर को अपना बनाया हुआ इंद्रधनुष दिखाती है तो सर उसे बी दिखाते हैं। फिर एक लड़का भी इंद्रधनुष बनाकर सर को दिखाता है तो सर उसे ए देते हैं। उसी समय एक लड़की सामने रखे बाल को देखकर कुछ याद करती है कि लकड़ी के टुकड़े पर सारे रंग लगाकर उसे एक दिशा में घुमाने से इंद्रधनुष बन जाता है, और उसी तरह वह पहले भी परीक्षा में पास हुई थी। यह सोचकर लड़की उठकर सर के पास जाती है और डस्टर लाती है। वह उस पर सारे रंग एक एक लाइन में लगाकर इंद्रधनुष बना देती है। इसे देखकर सभी के होश उड़ जाते हैं।